शंकर जी बोले खुशी राव जब गौर से देखो हल्की हल्की आंखन की चिनी चंग कहीं कौन कहिए चाइना, दिस इज चाइना मॉडल। तो चाइना वाले बोले यस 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 मी चाइनीज। वाह नाम पूछो क्या नाम है, बोले टन। अच्छा नाम है, हाँ चुंग चंग चुंग, हाँ ये नाम। शंकर जी बोले वाह तो के भूत ने दई कदबा और लगाई, भारत के भूत आए, चाइना के हल्की हल्की आंखन के मिचकुलू आंखन के भूत आए, अमेरिका के टाई लगा लगा भूत आए, वेस्ट इंडीज के करिया करिया भूत आए, और जापान के अय्या पाड़े जैसे मोटे मोटे आए।